सब्सक्राइब करें और बजा दें घंटा ताकि आप पा सकें मेरे वीडियो सबसे पहले। यह फ्री है तो ये सभी के लिए अवेलेबल है। आज हम देखेंगे ग्लू गन की रिव्यू जो कि मुझे बहुत ही सस्ते दामों में अमेज़ॉन से मिला है। इसका असली दाम 1000 रुपये है जो कि मुझे 255 रुपीज़ में मिल गया है। मैंने अलग से ग्लू स्टिक भी ख़रीदा है जिसका असली दाम 500 रुपये है और ये मुझे मिला है 150 रुपीज़ में। तो चलिए इसके खोल के हम देखेंगे। ये हमारा ग्लू गन है, ये मेड इन इंडिया है और इसमें 11 से 11.5 mm के ग्लू स्टिक्स जा सकते हैं। ये कंपनी दावा करता है कि इसके ग्लू गन्स लीक नहीं करते। ये हम देखेंगे कि ये लीक करते हैं कि नहीं और आपको रिकमेंड ज़रूर करेंगे। तो चलिए खोल कर देखते हैं। इसमें खोलते ही हमें 2 ग्लू स्टिक्स मिलते हैं जो कि फ्री हैं। ये ग्लू स्टिक्स बहुत ही सुंदर और ट्रांसपेरेंट कलर में है। अब हम देखेंगे हमारा ग्लू गन जो कि ब्लैक कलर में है। आप देख सकते हैं इसका पुशर बहुत ही कम डिस्टेंस रखता है जो कि बहुत ही अच्छी बात है, आपको नया ग्लू गन जल्दी ना डालना पड़े। इसका स्टैंड एल्युमिनियम का है जो कि आपको हीट करते समय लगाना है। बहुत सारे कंपनीज इस एंगल पर देते हैं लेकिन ये बहुत अच्छी बात है कि ये बहुत पीछे तक जाता है। बहुत सारी कंपनीज या ये कंपनी इस स्टैंड को लगा के नहीं देती कभी कभी, तो आप इसे लगा लें। इसे सिंपली लगा सकते हैं इसे पुश करके। ये हैवी है और ये बहुत अच्छी बात है। तो हम अब तार को देखेंगे, ये तार कितना लंबा है। आप देख सकते हैं ये तार बहुत ही लंबा है, ये पूरे 1 मीटर का है। ये ग्लू स्टिक की क्वालिटी चेक करेंगे। ये ग्लू स्टिक की क्वालिटी बहुत अच्छी है, मुझे लाइट आर पार दिखा रही है। तो अब हम इसे करेंगे प्लग इन। ये ध्यान रखें कि जब आप प्लग इन करें और ये हीट हो रहा हो तो इसके आगे की टिप को ना छुएं। यहाँ पे एक एलईडी लाइट है जो आपको शो कर रही है कि आपका ग्लू गन स्टार्ट हो चुका है। तो अब हम इसमें ग्लू स्टिक डालेंगे। ध्यान रखें इसमें ग्लू स्टिक ज़्यादा अंदर पुश ना करें। बाकी हम पुशर से पुश करेंगे। जब ये टाइट हो जाए तो इसे आगे पुश ना करें ताकि आपका पुशर ख़राब ना हो। तो हम देखेंगे जैसे जैसे ये गर्म होगा वैसे वैसे ये ग्लू स्टिक अंदर जाने लगेगा। तब तक हम बात करते हैं इसकी बॉडी की। तो ये प्लास्टिक बॉडी है, इसका स्टैंड एल्युमिनियम का है और जब ये हीट हो तो इसे ना छुए। इसका तार 1 मीटर का है और इसमें स्विच नहीं है जो कि इसका बहुत ही बड़ा डिमेरिट है। आप देख सकते हैं कि इस प्राइस रेंज में इसका आना मुश्किल है। तो जब ये हीट होगा तो हम आपको दिखाएंगे कि ये कैसे कोई चीज़ को जोड़ सकेगा। तो आप देख सकते हैं कि ये हीट हो चुका है और थोड़ा सा भी ड्रॉप्स नहीं है, तो मतलब इनका दावा एकदम सही है। जब ये ग्लू स्टिक अंदर चले जाएगा और पुशर ना दबा पाए तो आपको दूसरा ग्लू स्टिक डालना होगा इसके अंदर। तो अब हम देखेंगे कुछ चीज़ जोड़कर। जैसे मैंने यहाँ पे 2 प्लास्टिक कैप्स लिए हुए हैं। अब हम इसे देखेंगे इसे कैसे चिपकाएंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ा सा हमने ग्लू गन से ग्लू ले लिया है और हम इसे अच्छे से चिपका कर देखेंगे और सूखने के बाद आपको बताएंगे कि ये कितनी अच्छी से इसे चिपका पाता है। तो इसे हम अच्छे से चिपका लेते हैं। ये ग्लू कई चीज़ों को चिपका सकता है जैसे पेपर, स्टील, वुड, एनीथिंग। तो हम एक किताब के फटे हुए हिस्सों को भी चिपका के देखेंगे कि ये पेपर्स को मेल्ट तो नहीं कर देता या ये ग्लू की क्वालिटी कैसी है। तो हम देखेंगे। तो ये हम जब चिपका लेंगे तो आपको दिखाएंगे कि किस अच्छी तरह से चिपका पा रहा है। आप देख सकते हैं ये पेपर को बिल्कुल भी मेल्ट नहीं करता है जैसे आप कई बॉन्ड्स में देख सकते हैं। तो इसको चिपकाने के बाद हम देखेंगे हमारा ढक्कन सूख चुका होगा तब तक। तो ये अच्छी तरह से चिपक चुका है, आप देख सकते हैं। जब ये आप लगाएं तो ये बहुत गर्म होता है, इसे ना छुएं। अब हमारा ढक्कन सूख चुका है, इसे हम पील कर रहे हैं। आप देख सकते हैं कि मुझे बहुत मुश्किल आ रहा है इसको पील करने में। ये बहुत ही अच्छा जोड़ दे रहा है, इस कम प्राइस में सबसे अच्छा है। मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में